इधर की रास्ता बंद क्यों है? ताकि ट्रेन इतनी लग जाएगी, फिर वो ट्रेन पीछे होने लगेगी, फिर वो उसके साथ झुल जाएगा ना। हाँ, बाहर नहीं जाओ आगे। अफनान, कैसा लग रहा है? Oh my God. पास नहीं जाते। हाँ हाँ, यहीं से जाते हैं हम। अभी ट्रेन आने को क्या है? पूरा वक्त 2 बजे आएगी। क्या है? 2 बजे आएगी। तो ट्रेन आने को क्या है अभी? बट है अभी थोड़ा। अच्छा, ट्रेन चलेगी तो फिर वो उसके साथ झुल जाएगी, फिर वो पीछे होने लगेगी, फिर वो उसके साथ झुल जाएगा।